गहरे समुद्र में दशकों तक सोई हुई यह जापानी सबमरीन आखिरकार फिर से सतह पर लाई गई। पूरा शरीर जंग से भरा हुआ था और उस पर मोटी परत में मरीन ऑर्गेनिज्म चिपके हुए थे, जिसे देखकर कोई भी हैरान रह जाए। एक विशाल मैकेनिकल क्रेन और बायोन्सी एयरबैग्स की मदद से इसे पानी से बाहर निकाला गया। फिर इसे शिपयार्ड डॉक में ले जाया गया, जहाँ इसकी हार्डकोर रिपेयरिंग प्रोसेस शुरू हुई। सबसे पहले चारों तरफ इसके फोल्डिंग लगाया गया और हाई प्रेशर वाटर जेट से पूरी सबमरीन को धोया गया। बार्नेकल्स, सी मूड और पुरानी रस्ट की परतें धीरे धीरे पूरी तरह हटाई गईं। जहाँ जहाँ वेल्ड जॉइंट्स में जंग लग गई थी, वहाँ रीवेल्डिंग की गई और टूटे हुए पार्ट्स को केयरफुली पॉलिश और रिपेयर किया गया। वर्कर्स पूरी सेफ्टी गियर पहनकर सबमरीन के अंदर गए और सालों से जमा स्लड्स और मड को साफ किया। पुरानी इलेक्ट्रिकल विरिंग को पूरी तरह हटाया गया और इंजन को पूरी तरह डिसमेंटल किया गया। कोर पार्ट्स को गहराई से क्लीन किया गया ताकि उनकी प्रोसियस कंडीशंस वापस आ सके। जहाँ स्टील प्लेट्स बहुत ज़्यादा जंग खा चुकी थी, उन्हें कट करके प्लेट्स रिप्लेस किया गया और फिर से वेल्डिंग करके मजबूत बनाया गया। हैच डूट्स और स्टीलिंग स्ट्रक्चर को भी नया लगाया गया। पूरी सबमरीन पर एंटी रस्ट प्रोटेक्शन किया गया। अंदर फिर से वायरिंग और पाइपलाइंस लगाई गई और सिस्टम को एक एक करके रिस्टोर किया गया। जब इंजन को वापस इंस्टॉल किया गया तो ऐसा लगा जैसे सबमरीन को नया दिल मिल गया हो। अंत में कंप्यूटर डायग्नोस्टिक से पावर सीलिंग और इलेक्ट्रिकल सिस्टम की पूरी जांच की गई और सब कुछ स्टैंडर्ड के अनुसार सही पाया गया। समुद्र की गहराई में पड़े स्क्रैप मेटल से लेकर फिर से रीबर्थ तक सबमरीन अब पूरी तरह तैयार है। इस पूरी रिपेयर प्रोसेस को देखना सच में हैरान कर देने वाली है।